أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من يرجى خيره ويؤمن شره وشركم من لا يرجى خيره ولا يؤمن شره رواه الترمذي محترم حضرات اور خواتین اسلام سلسلة خير الناس اچھے لوگوں کی فہرست یا اچھے لوگوں کی سیریز اس عنوان کے تحت ہم اور آپ مختلف نیکیوں کے حوالے سے اچھے لوگوں کی پہچان کرتے آ رہے ہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنہیں اپنی زبان مبارک سے سماج کے سب سے بہتر سب سے اچھے لوگ قرار دیا تھا ہم ان کا تذکرہ مسلسل سنتے آئے ہیں اور آج اسی سلسلے کی ایک اور حدیث میں نے آپ کے سامنے پڑھی اس حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں اور یہ حدیث امام ترمذی نے اپنی سنن کے اندر روایت کی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے ہم سب بیٹھے ہوئے تھے لوگ بیٹھے ہوئے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ اچھا بتاؤ تم میں سے اچھے اور برے لوگوں کی میں پہچان نہ بتاؤں تم میں سے اچھے کون ہیں ان کی پہچان اور تم میں سے جو برے لوگ ہیں ان کی پہچان نہ بتاؤں صحابہ خاموش تھے اس لیے کہ جہاں ایک امید ہوتی ہے کہ ہم اچھے لوگ بتا دیے جائیں اور وہیں ہو سکتا ہے ہم میں سے بعض کو اللہ کے نبی برا کہیں صحابہ خوش فہمی میں جیتے والے لوگ نہیں تھے ہمیشہ ڈرتے رہنے والے صحابہ خاموش تھے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے تین مرتبہ یہی بات دہرائی کہ بتاؤ تم میں اچھے لوگ کون ہیں یہ نہ بتاؤں تم میں برے کون ہیں یہ نہ بتاؤں میں تم کو پھر ایک آدمی نے مجلس میں سے کہا اللہ کے نبی اللہ کے رسول بتائیے کہ ہم میں سے اچھے کون ہیں اور ہم میں سے برے کون ہیں یہ آپ ہمیں بتائیے تب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا خیرکم من یرجا خیرہ ویؤمن شرہ تم میں سب سے اچھا آدمی وہ ہے کہ جس سے ہمیشہ خیر کی امید ہوتی ہے اور اس کے شر کی طرف سے آدمی مطمئن ہوتا ہے اور تم میں سب سے برا آدمی وہ ہے جس کی طرف سے خیر کی امید کبھی نہیں ہوتی اور شر سے محفوظ ہونے کی گارنٹی کبھی نہیں ہوتی سبحان اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنے سادہ کتنے آسان الفاظ میں کتنی عظیم حکمت اور کتنی بڑی حقیقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ایک طرف خیر کا پیمانہ بتایا تو دوسری طرف شر کا پیمانہ بتایا اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہاں جو معاملہ ہے جیسے ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ ایک طرف لوگ ہیں مسلمان ہیں مسلمانوں میں سے اچھے یہاں وہ معاملہ نہیں لوگ یا تو خیر ہیں یا تو پھر شر ہیں ہونا کیا چاہیے ایک مومن کو مومن ایسا ہونا چاہیے کہ ہمیشہ آدمی اس کی طرف سے اچھائی کی ہی امید رکھے یعنی آدمی کو دیکھے تو اسے اطمینان ہو کہ بھائی اس آدمی سے میرا کوئی نقصان نہیں ہو سکتا
जिस आदमी को देखकर, जिस आदमी के बारे में समाज ये मान ले कि भाई इस आदमी से हमारा कोई नुकसान नहीं हो सकता, समाज अगर मुतमईन हो जाए कि इससे हमारा कोई नुकसान नहीं हो सकता, ये आदमी समाज का अच्छा आदमी। और ऐसे ही उसी आदमी से अगर मजीद ये भी तवक्को हो जाए, नुकसान तो नहीं लेकिन इस आदमी से अगर हमें कुछ मिलेगा तो अच्छा ही मिलेगा, इससे हमारा फायदा ही होगा, तो फिर इसका मतलब यह हुआ कि यह आदमी अच्छा है। सुभान अल्लाह, कितना बड़ा और कितना जो है अहम उसूल है नबी अलैहिस्सलाम ने जो हम और आपको सिखाया कि हमें अपने लिए, अपने समाज के लिए अपने आप को कैसा बनाना है। आपसे अगर कोई पूछे कि आप क्या बनना चाहते हैं, तो आप सादा अल्फाज में ये कहिए कि मैं एक ऐसा इंसान बनना चाहता हूं जिससे समाज के किसी फर्द को कोई तकलीफ नहीं पहुंचेगी, बल्कि समाज के हर फर्द का मैं भला ही करने की कोशिश करूंगा। आप अगर अपने आप को यह बना सकें तो जिंदगी में आप समझिए इससे बेहतर आपका टारगेट नहीं हो सकता, इससे ज्यादा वाजे आपका गोल नहीं हो सकता, इससे ज्यादा मकसद नहीं हो सकता। और पर्सनैलिटी डेवलपमेंट की बात करते हैं, शख्सियत के इर्तिका, शख्सियत की तरक्की या शख्सियत साजी की हम बात करते हैं कि आप आदमी की शख्सियत को आप बढ़ाएं, तो शख्सियत ऐसी बनाएं, जरूरी नहीं कि आप आलिम हो, जरूरी नहीं कि आप मालदार हो, जरूरी नहीं कि आप जिम्मेदार हो, जरूरी नहीं कि आप कोई बड़े नामवर आदमी हो, बड़े ताकतवर हो, बड़े समझदार हो, लेकिन यह जरूरी है कि आप जो भी हो, जहां भी हो, जैसे भी हो, लेकिन आपकी तरफ से समाज को कोई खतरा ना हो, आपकी तरफ से समाज को खैर ही खैर की उम्मीद हो, यह जरूरी है। आप यकीन करें, झाड़ू लगाने वाला, रास्ते पे झाड़ू लगाने वाला इंसान भी अगर ऐसा हो कि इससे समाज को फायदा ही फायदा है, इससे समाज को कोई नुकसान नहीं, यह समाज का बड़ा मिसाली इंसान है। एक नौकर है, नौकरी कर रहा है, लेकिन इसकी तरफ से मालिक को किसी नुकसान का अंदेशा नहीं, बल्कि इसकी तरफ से मालिक को फायदे ही क्या यकीन या उम्मीद है, यह बड़ा अच्छा नौकर है। कोई जिम्मेदार है, बड़ा आदमी है, लेकिन समाज के कमजोर तबकों को इस बड़े आदमी की तरफ से कोई डर नहीं कि इसकी तरफ से कभी किसी का नुकसान नहीं होगा, यह अगर करेगा तो समाज का भला ही करेगा, यह बड़ा अच्छा इंसान है। एक आलिम दीन है, अपने इल्म से समाज के अंदर फितना और फसाद नहीं पैदा करता, लोगों के लिए मसाइल नहीं पैदा करता, बल्कि अपने इल्म से समाज को फायदा ही पहुंचाता है, बड़ा अच्छा आलिम दीन है। समाज का कोई भी तबका, समाज का कोई भी इंसान हो, जिस इंसान से समाज का नुकसान ना हो, समाज अमनो अमान में रहे, समाज मुतमईन रहे, समाज पुर अमन रहे, समाज खामोश, समाज बेखौफ रहे कि इस आदमी से हमारा कोई नुकसान नहीं हो सकता, और समाज उल्टा उससे उम्मीद रखे कि इस आदमी से उम्मीद है यह समाज के लिए कुछ ना कुछ बनेगा, यह लोगों का फायदा करेगा, चाहे एक आदमी के हक में फायदा पहुंचाने वाला बने, ऐसा आदमी वाकई मानों में समाज का बेहतर आदमी। इसके मुकाबले में अगर ऐसा आदमी है कि लोग डरते हैं, पता नहीं कब इससे क्या मसला पैदा हो जाए, मालिक डरता है पता नहीं ये नौकर कब का नुकसान कर दे, रास्ता साफ करने वाला, काम करने वाला, लेकिन आदमी डरता पता नहीं ये आदमी सफाई के अलावा और कहां हाथ साफ कर जाए, वगैरह वगैरह, और आदमी डरता है, इल्म वाला है, पता नहीं अपने इल्म से कब किसको फितने में मुब्तला कर दे या कब लोगों को फितने मसाइल पैदा करके लोगों को उलझा दे। आप यकीन मानिए, आप अच्छे मुसलमान नहीं, आप अच्छे इंसान नहीं, आप मिसाली इंसान नहीं। और इसी तरह लोग आपको देखते कहते हैं भाई बकील है, माल के मामले में बकील है, माल ही नहीं, दुनिया में कभी इससे खैर की कोई तवक्को नहीं, इससे खैर की कोई उम्मीद मत रखो, इससे कभी किसी का कुछ भला होने वाला नहीं, तो आप समझ जाइए आप इंसान के, समाज के बुरे आदमी, आप समाज के लिए मुफीद अंसुर नहीं है, समाज के लिए मुफीद हिस्सा नहीं है, समाज के लिए आप बहुत अच्छे आदमी नहीं है, इस हकीकत को आप देख लीजिए। कितने सादा अल्फाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितने सादा अल्फाज में यह साबिता दे दिया, एक आईना रख दिया है, यह यूं कहिए कि दो आईने रख दिए, एक वो आईना जिसमें वो तस्वीर दिखती है कि इसमें आदमी खैर ही खैर देने वाला, अपने शर से लोगों को महफूज रखने वाला, और इस तरफ वो आदमी के जिससे शर ही शर, लोगों को तकलीफ, परेशानी, मसाइल, घर में रहे तो लोग परेशान, गली में रहे तो मोहल्ला परेशान, मस्जिदों में रहे तो लोग परेशान, समाज में जहां रहे लोग परेशान, तो ये कोई अच्छा आदमी होने की अलामत नहीं, इस्लामी शरीयत मुझको और आपको ये सिखाती बतलाती। यही बात तो नबी अलैहिस्सलाम ने उस हदीस में भी बयान फरमाई ना,
जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मुस्लिमु मन सलीम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदी, कामिल मुसलमान वो है कि जिसकी जबान और उसके हाथ से दूसरे मुसलमान महफूज रहे। यही बात तो नबी अलैहिस्सलाम ने बताई। इस हदीस में नबी अलैहिस्सलाम ने हमारे और आपके सामने खुद को सबसे बेहतर बनाने का एक मेयार दे दिया है। सुभान अल्लाह, नए जमाने में लोग सिटीजनशिप के अवार्ड देते हैं कि बेहतर शहरी, समाज का मिसाली शहरी, उसके अवार्ड दिए जाते हैं। हमें नहीं लगता कि किसी बेहतर शहरी के लिए अगर कोई मेयार तय किया जा सकता है, इससे ज्यादा बेहतर कोई मेयार हो सकता है कि समाज का सबसे बेहतर शहरी वो है कि जिससे समाज का कभी कोई नुकसान नहीं होता, बल्कि ये आदमी हमेशा समाज की बेहतरी के लिए ही काम करता है। लोग मुतमईन रहते हैं कि भाई देखो, इससे हमारा कुछ होने वाला नहीं, नुकसान अगर कुछ मिलेगा तो फायदा होगा, वरना इससे नुकसान कुछ नहीं हो सकता। ऐसा मुसलमान हम बने, ऐसा इंसान हम और आप बने, इस्लामी शरीयत मुझको और आपको यह बात सिखाती है। हाजीने गिरामी, इस हदीस में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने खुद आगे बढ़कर सहाबा को यह बात बताई, ये बतलाने के लिए कि हम और आपको बेहतर बनने की कोशिश करनी चाहिए, अपने आप को ऐसा बनाना चाहिए कि जिनसे समाज को खैर की उम्मीद है और वही इत्मीनान है कि शर इसकी तरफ से नहीं होगा, ऐसा इंसान हम और आपको बनना चाहिए। मैं अपनी गुफ्तगु को खत्म करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करता हूं कि अल्लाह ताला मुझको और आपको ऐसा ही मिसाली इंसान बनाए, ऐसा ही मिसाली मुसलमान बनाए कि जिससे समाज को अमनो अमान है, इत्मीनान है कि हमारी तरफ से कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा, और दूसरी तरफ हमारी तरफ से समाज को उम्मीद हो कि हमारी तरफ से समाज का भलाई होगा। ये अगर सूरत हाल बन गई तो इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर मुसलमानों के खिलाफ जितना कुछ प्रोपेगेंडा हो रहा है, जितना कुछ प्रोपेगेंडा हो रहा है, जिस कदर गलत फहमियां फैलाई जा रही हैं, उन सारी गलत फहमियों का इससे बेहतर तोड़ नहीं हो सकता, इससे बेहतर जवाब नहीं हो सकता, और इससे बेहतर मुकाबला नहीं हो सकता कि हम अपने आप को यह बना लें कि बस्ती मोहल्ले के लोग कहें भाई पूरे मोहल्ले में इस आदमी से कभी किसी को तकलीफ नहीं, और यह जब तक मोहल्ले में है इससे समाज का फायदा ही फायदा होगा। आप जानते हैं हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, मैंने कहा था बात खत्म कर लूंगा लेकिन बात आ गई तो मुकम्मल कर दूं। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु जब मक्के के लोगों की तरफ से सताए गए, मक्का छोड़कर हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु निकल गए, हिजरत कर गए, हबशा जाना चाह रहे थे, साहिल समंदर पर पहुंच गए थे। इब्न दुगुन्ना अरब का एक सरदार हजरत अबू बकर से मिलता है तो वहां एक जुमला वो हजरत अबू बकर के हक में कहता है, उनकी खूबियां गिनाता है, गिनाने के बाद कहता है मिसलू का या अबा बकर ला यखरुजु वला युखरज, अय अबू बकर आप जैसा इंसान न किसी बस्ती मोहल्ले समाज से निकल सकता है न निकाला जा सकता है, ऐसी मिसाल अपने आप को बना लो तो यकीन मानो जिस तरह अबू बकर को बाज निकालने वाले गैरों ने निकाला था तो उसी कौम के बाद समझदारों ने वापस अबू बकर को लाके मक्का में बसाया था। वही सूरत हाल हमें भी देखने को मिलेगी कि खैरुकुम मन युर्जा खैरुहु व युमनु शर्रु, तो मैं सबसे बेहतर वो है जिससे हमेशा खैर की उम्मीद की जाती है, उसके शर से लोग महफूज होते हैं। ऐसा अपने आप को बना लेंगे तो हम अपने समाज का ये जो इतना बड़ा चैलेंज हमारे सामने है, हालात बिगड़ रहे हैं, बिगाड़े जा रहे हैं, बदनाम किए जा रहे हैं, नाहक इल्जाम डाले जा रहे हैं, सबका मुकाबला करने में कामयाब होंगे। अल्लाह से दुआ कीजिए कि हम और आपको अल्लाह ताला ऐसा ही मुसलमान बनाए। आमीन व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।